आइए अब करेंगे वेलोसिटी ऑफ साउंड। अब करेंगे साउंड क्या होता है, अब करेंगे व्हाट इज हाउ साउंड ट्रेवल बेटा। तो बच्चा साउंड इज अ मैकेनिकल वेव and it needs material medium for its propagation. That medium should possess elasticity and inertia. इसके बगैर ये पार्टिकल जो ये साउंड मूव नहीं हो सकती। मानो आपको साउंड नीड मटेरियल मीडियम फॉर its propagation. It is not transverse in nature. It is longitudinal in nature. That is वेव ऐसे मूव करती है, ऐसे मूव करती है, तो पार्टिकल वाइब्रेट लाइक टू एंड फ्रो A and B. The particle by to and fro in the direction of the propagation of wave. So these are called longitudinal waves. Longitudinal waves क्या होती हैं? जिसमें particle vibrate to and fro in the direction of propagation of along the direction of propagation of the wave. ठीक है? So इसमें क्या होता है? तो the sound travel as both longitudinal wave travel as rarefaction and compression. Rarefaction and compression. तो बच्चे this is a rarefaction R. This is the compression, rarefaction, compression. Source of sound, source of longitudinal wave. तो बच्चे longitudinal wave travel as a rarefaction, compression. Rarefaction में क्या होता है? जो अनडिस्टर्ब जब ये साउंड ट्रेवल नहीं किया था इस पे, जब लॉन्गिट्यूडनल वेव ट्रेवल नहीं की थी उस समय इनका पार्टिकल डिस्टेंस था कुछ, कोई ट्रेवल नहीं की। दिस द डिस्टेंस विद द पार्टिकल्स ऑफ द एयर इन द अनडिस्टर्ब मीडियम। क्या होता है कि जो अनडिस्टर्ब मीडियम में इनमें डिस्टेंस पार्टिकल को ज्यादा हो जाता है, इट इंक्रीजेस। रिफ्लेक्शन में इट डिक्रीजेस, कंप्रेशन में डिक्रीजेस। ठीक है। इन द रेरिफैक्शन the distance between particles is more as compared to the distance particle when they are undisturbed. Similarly, rarefaction में क्या होता है? compression में क्या होता है? The distance between the particle it is less as compared with the distance when the is undisturbed. Compression pressure ज़्यादा होता है, rarefaction कम होता है। Compression में pressure ज़्यादा होता है, compression pressure ज़्यादा होता है, रेरिफैक्शन में कम होता है। सो हम ये भी कह सकते हैं कि साउंड वेव ट्रेवल एज प्रेशर डिफरेंस, प्रेशर वेरिएशन इन द मीडियम गिव्स अस साउंड वेव्स। रेरिफैक्शन में प्रेशर कम, कंप्रेशन में ज्यादा, रेरिफैक्शन में कम, प्रेशर में ज्यादा, कंप्रेशन में ज्यादा। सो प्रेशर वेरिएशन गिव्स राइज टू साउंड वेव्स और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। ओके, अब ये सेंटर ऑफ कंप्रेशन है, सेंटर रेरिफैक्शन है, ये भी सेंटर रेरिफैक्शन है। इनमें डिस्टेंस होगा, इट इज कॉल्ड द वेवलेंथ। उत्तर है सेंटर ऑफ द कंप्रेशन एंड सेंटर ऑफ द रेरिफैक्शन नहीं, ये सेंटर रेरिफैक्शन, ये कंजक्टिव रेरिफैक्शन है, इनमें डिस्टेंस होता है, इज कॉल्ड द वेवलेंथ। ठीक है। Similarly, the distance in center of compression, conjunctive center of compression is called the wavelength. कैसे डिफाइन करेंगे wavelength? तो center of conjunctive rarefaction of distance और center of the conjunctive compression of distance wavelength कहते हैं। ठीक,
तो मैंने क्या सोचा, मैंने क्या किस निष्कर्ष पहुंचा मैं, दो तरह की वेव्स होती हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल, एक ट्रांसवर्स। लॉन्गिट्यूडनल में पार्टिकल मूविंग टू एंड फ्रो इन द डायरेक्शन प्रोपगेशन ऑफ द वेव। इन द ट्रांसवर्स नेचर particles are moving to and fro, no sorry, moving up and down to the direction propagation of wave. जिसमें ऐसे मूव करती है पार्टिकल अप एंड मूव करते हैं, ये होगी ट्रांसवर्स। लॉन्गी में क्या होता है, द पार्टिकल मूविंग टू एंड फ्रो इन द डायरेक्शन प्रोपगेशन ऑफ वेव। ओके, अब बात करते हैं साउंड की बात करते हैं, साउंड तो साउंड की वेव्स क्या होती हैं, आप मालूम है, हाउ साउंड इज प्रोड्यूस, एनी वाइब्रेटिंग बॉडी कैन प्रोड्यूस साउंड। उत्तर है एनी वाइब्रेटिंग बॉडी कैन प्रोड्यूस साउंड। अगर कोई बॉडी वाइब्रेट कर रही है 20 वाइब्रेशन पर सेकेंड, अगर कोई बॉडी वाइब्रेट कर रही है 20 वाइब्रेशन पर सेकेंड, तो वो इंफ्रासोनिक वेव्स होती है, इंफ्रासोनिक वेव्स होती है। अगर कोई बॉडी ऐसे वाइब्रेट करे कि 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज, ये होती है ऑडिबल रेंज, ऑडिबल रेंज। हर्ट्ज इज द यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में से डिफाइन करते हैं। अगर एक सेकंड में एक वाइब्रेशन हो, हम कहेंगे वाइब्रेटिंग बॉडी इज मूविंग विद द फ्रीक्वेंसी 1 हर्ट्ज। अगर 20 वाइब्रेशन पर सेकंड हो, 20 हर्ट्ज, 20,000 हो, 20,000 हर्ट्ज। हर्ट्ज इज द यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी। इसके बाद क्या आता है, 20,000 हर्ट्ज ऑन अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक waves, ultrasonic waves, ठीक होता है, आई होता है। Because sound waves are longitudinal in nature, Buttu. They travel as refraction, and compression. The way they compression, these are refraction. अब बता के मैं कैसे, अच्छा बताओ। According to Newton's, now I come to velocity of sound. Velocity of sound. According to Newton's law, कहता है बच्चा कि velocity of the sound depends upon the bulk modulus of velocity. K. In the case of gases, जब एयर की बात कर रहे हैं कि मूविंग इन द एयर, सो velocity is equal to K upon rho. K is the bulk modulus of elasticity of air. Rho is the density of the undisturbed air. तो rho is the density जब एयर undisturbed थी, जब कोई भी वेव मूव नहीं कर रही थी, उस वक्त ये डेंसिटी लगी है। क्योंकि तो जब वेव मूव करेगी तो डेंसिटी चेंज होगी, रेरिफैक्शन में डेंसिटी डिक्रीज होगी, कंप्रेशन में डेंसिटी इंक्रीज होगी। देखो जी, अब बात करते हैं इसका फॉर्मूला। देखो जी, अकॉर्डिंग टू न्यूटन, जब भी साउंड ट्रेवल करता है ना अंडर आइसोथर्मल कंडीशन, मीनिंग देयर बाय होता क्या है, देखो एक के साथ देखो, जब भी पार्टिकल की कंप्रेशन होती है ना, एयर में कंप्रेशन होती है, हीट इज प्रोड्यूस कर, बताया था आपको, कंप्रेशन लीड्स टू राइजिंग टेम्परेचर एंड एक्सपेंशन लीड्स टू फॉलिंग टेम्परेचर। रेरिफैक्शन में एक्सपेंशन होती है, टेम्परेचर फॉल होता है। कंप्रेशन में पार्टिकल नजदीक आते हैं, कंप्रेशन होती है, टेम्परेचर इंक्रीज होता है। अकॉर्डिंग टू न्यूटन, द साउंड इज ट्रेवलिंग अंडर आइसोथर्मल कंडीशंस। मतलब ड्यूरिंग एक्सपेंशन टेम्परेचर फॉल होता है ना, तो ये
temperature flow from surrounding to rarefaction to keep the constant. To keep the temperature constant. Compression में temperature increase करता है. That heat flow to surrounding so that rarefaction compression temperature same है. According to the Newton. इस assumption through इसने drive किया relation. Okay, listen. We know isotopic condition with K equation होती है P is equal to K. P the pressure, P the volume. K is constant. ये होती है condition, ये होती है isotopic equation. Now differentiate it with respect to volume. ये आ गया dP over dV plus P is equal to 0. हमने इसको डिफरेंशिएट किया विद रिस्पेक्ट टू वॉल्यूम. डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू वॉल्यूम V. किया गया. डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन इनटू सेकंड फंक्शन. डिफरेंशिएशन ऑफ सेकंड फंक्शन इनटू फर्स्ट फंक्शन किया गया. ठीक है. यहां से आ गया P is equal to minus dP upon dV upon V is equal to K under isothermal condition. ये क्या होता है? This is the bulk modulus of velocity. ठीक है? ये आ गया वहां पे volumetric strain, ये स्ट्रेस आ गई. ठीक है? यहां से आ गया कि V is equal to under the root K iso P upon rho. K isomer is K को P से प्लेस किया, rho आ गया. ठीक है, ये आ गया. Now, अब इसकी कैलकुलेशन करते हैं. कैलकुलेशन. No. Now P is equal to H rho G at anti-declaration. प्रेशर क्या होता है? H होता है 76 सेंटीमीटर मर्क्यूरी प्रेशर, टेम्परेचर 273 केल्विन्स एंड वॉल्यूम होता है 214 मीटर्स. ये आ गया P का H. We know P का H rho G. H is equal to 0.76 मीटर और मर्क्यूरी कॉलम. मिशन किया आपने. रो और डेंसिटी ऑफ द मर्क्यूरी इनटू 23 किलोग्राम पर मीटर क्यूब. G is equal to 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ठीक है. तो एंड डेंसिटी भी अनडिस्टर्ब्ड एयर इज 1.293 किलोग्राम पर मीटर क्यूब. ठीक है. तो ये वैल्यू देखिए. आज होता है 0.76 मिलीमीटर मर्क्यूरी. रो 13.6 इंटू 10³ किलोग्राम पर मीटर क्यूब. G 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. रो इतना होता है. तो इसको जब मैं पुट करूंगा, इसमें वैल्यू पुट करूंगा, तो K comes out to be, V comes out to be, K comes out to be 280 मीटर पर सेकेंड. ये आता है. ये वैल्यू जो मैं इसमें डालूंगा ना, इसमें डालूंगा, इसमें डालूंगा, तो V is equal to 20 मीटर पर सेकेंड होता है. ठीक होता है. यह रहता है. तो एक्चुअल क्या होता है बच्चा? एक्चुअल स्पीड होती है 332 इन द एयर 2 मीटर पर सेकेंड. यू नो, साउंड के लिए मटेरियल चाहिए होता है. इट कांट ट्रैवल इन वैक्यूम. इट इज मटेरियल मीडियम. तो एयर में इसकी वेलोसिटी कितनी होती है? 332 मीटर पर सेकेंड. ठीक है. तो व्हाट इज द परसेंटेज एरर? परसेंटेज एरर इज इक्वल टू, ये वेलोसिटी से इसको डालो, ये आ गया 52 डिवाइडेड बाय ओरिजिनल वेलोसिटी 332 into 100 come back to 0.7%. That is, ऐसा कैसे करते हैं? Change in velocity per unit original velocity, जिसकी actual velocity per unit original velocity into 100.
ये आ गया इतना, तो इसमें एरर रहता है बच्चा। तो इसको मॉडिफाई किया, ऐसे लैपटॉप से मॉडिफाई किया, वो क्या कहता है, कहता है जब भी साउंड ट्रेवल करता है पुत्र मीडियम में है पुत्र, तो वो ट्रेवल करता है अंडर एडियाबैटिक कंडीशन, नॉट अंडर आइसोलेटेड कंडीशन। नहीं दे पाए, रेरिफैक्शन में टेम्परेचर डिक्रीज होता है और इसमें टेम्परेचर इंक्रीज होता है कंप्रेशन में। ये साउंड की वेलोसिटी इतनी ज्यादा होती है कि कंप्रेशन और कंप्रेशन रिफ्रैक्शन को हीट एक्सचेंज का टाइम नहीं मिलता। तो कंप्रेशन में टेम्परेचर हाई और रिफ्रैक्शन लो। मोरओवर हीट इज द बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, तो फिर ही ये हीट एक्सचेंज नहीं हो सकती कंप्रेशन और एयर के बीच में, रिफ्रैक्शन एयर के बीच में, साउंड बिटवीन प्लेस का एयर नहीं हो सकती। तो it is not under isothermal condition, sound travel not under isothermal condition, but under adiabatic conditions. So V is कैसे हुई है, क्योंकि K under adiabatic condition, K and upon rho adiabatic condition। इसकी बात करते हैं। adiabatic condition क्या बोलते हैं, बड़े adiabatic condition PV gamma is equal to K, बड़े कम कर चुका हूं मैं, gamma is equal to Cp upon Cv, ratio of specific constant pressure to the specific constant volume। Okay, listen, इसको डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू B, क्या गया Gp over Vp gamma plus Pv gamma minus 1 gamma, मतलब Vp gamma इस बात कर लीजिए, P dV gamma on dV is equal to 0। क्या गया Tp upon dV V gamma plus P gamma V gamma minus V gamma minus क्या गया, ठीक है, बिकॉज dx of xn होता है बच्चों n xn minus 1, इसको मैं यहां यूज किया है, ठीक है। क्या गया P is equal to gamma P is equal to minus Tp upon dV upon P, ये आ गया हमारे पास रिलेशन। दिस इज ये एडियाबैटिक, ठीक है, तो ये एडियाबैटिक यहां से कर लो। नाउ V is equal to K adiabatic upon rho is equal to, ये आ गया हमारे पास से, ये आ गया बच्चा gamma P under the root on rho, ठीक है बच्चा, ये आ गया gamma under the root P upon rho, ये P upon तो वही है 20 under root gamma into 280 meter per second, ठीक है बच्चा, 20 meter per second, 280 meter per second। gamma की वैल्यू एक की होती है 1.41, so आ गई V is equal to 1.41 under the root into 280 and it comes out to be 332.5 meter per second। So अगर हम ये assume करें बच्चे कि the sound travel under adiabatic condition तो velocity is nearly equal to the velocity of the air, velocity of the sound in air, the sound in air, this is the concept। That's all for today।